आप उल्टा चलाओ, आप ओ भाई आप उल्टा चलाओ, आप उल्टा चलाओ। हाँ ऐसा, आप सीधा, बस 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 बस, आप भी सीधा चलाओ, आप उल्टा चलाओ, आप उल्टा चलाओ। अरे उल्टा चला, आप सीधा चलाओ ना यार, सीधा चला। बस सीधा चलाओ, सब लोग सीधा। कैसा लग रहा है आपको? बोलो हर हर महादेव, बोलो शंभुनाथ की जय, बोलो हर हर महादेव। जय शंकर के। आप लोग क्या करने के लिए आए इधर? जिंगल लाला। अब उल्टा चलाओ, उल्टा चलाओ, उल्टा उल्टा उल्टा। आप सीधा चलाओ, आप उल्टा चलाओ। अरे उल्टा चला जाता है। हाँ आप सब सीधा चलाओ, सब सीधा चलाओ। हाँ देखो कैसा लग रहा है। सीधा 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 चलाओ चलाओ, कैसा लग रहा है आपको? सारे सीधे चलाओ। मेहनत करा भाई भाई तू आप उल्टा चलाओ, आप सीधा चलाओ। अरे भैया सीधा मार। अरे नहीं नहीं नहीं, चलाने वालों ने बैठा मत, तू उल्टा मत। ये उल्टा चलाएगा, ये सीधा चलाएगा। भैया सीधा चलाओ। एक बार बोले तो सीधा ही चला लूं मैं। ओके, इधर बोलो सब लोग हर हर महादेव।